चलीची पेट बढ़ी चलीची बयस गढ़ी चली बस मोर जाऊँ मोर एग्जाम अच्छी टे पढ़ा पढ़ी कर रेलवे एग्जाम टा अच्छे ए 4-5 दिन पर एडमिट कार्ड आसले हां एडमिट कार्ड आसले तुम सारा बस के लाभ नहीं हो मो चलनी एग्जाम में पढ़ा सुना करबी प्रिपेयर हेबी ठीक हो मते के डाका डाकी करियो ने किंतु कोइ दिन मोर मो जीवन में किंतु डिस्टर्ब करियो एते टाइम में की बात कबाटी फुल की पाठ पढुचे देखिया पानी बोतल उडे टंका पानी बोतल पाठ पढुची यही रेलवे परीक्षा तमरे पानी बोतल कोन गलानी आय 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 तू आय आय चाकरी पाइबो चाकरी नहीं बाकीरी नहीं मते किए जिया